आज की वीडियो में हमारे हाथ है Oppo का A5X 5G। यस, नया लॉन्च फोन है जो कि 14,000 रुपए की प्राइसिंग से स्टार्ट होता है और इसमें 3-4 वेरिएंट अवेलेबल कर रखे हैं डिफरेंट स्टोरेज और रेंज के साथ। इसकी प्राइसिंग भी थोड़ी डिफर करती है, वो करेंगे बाद में डिस्कस। बट उससे पहले सभी को अंदर भाई राम पहले चैनल पर आए सब्सक्राइब वाला बटन दबा देना ताकि आपसे मुलाकात होती रहे आगे भी। वर्ल्ड टॉपिक की अगर बात करें अपन यहाँ पर Oppo के A5X की, तो बस कुछ नॉर्मल ब्रांडिंग वगैरह कर रखी है, यहाँ पर कुछ की हाईलाइट साइड में मेंशन कर रखे हैं। खोलते से आपको सबसे पहले आपका फोन मिल जाता है। फोन के साथ में आपको मिल जाता है एक चार्जिंग ब्रिक, एक चार्जिंग केबल, एक सिलिकॉन का शानदार प्रोटेक्टिव केस और साथ में मिल जाता है पिन जिसके थ्रू आप